हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं बिजली बाजार। मैं लेकर आया हूं अपने कस्टमर्स के लिए सिंगल डोर के रेट में डबल डोर रेफ्रिजरेटर, जिसमें आपको फ्रीजर पोर्शन अलग से, फ्रिज पोर्शन आपको अलग से मिलता है। 10 साल की आपको इसमें वारंटी मिलती है और 1 साल की कंप्लीट फ्रिज में आपको 1 साल की वारंटी दी जाती है कंपनी के एंड से, और 10 साल की मोटर की वारंटी आपको इसमें मिलती है। मात्र सिर्फ 2000 रुपए लेकर आइए और इतना बड़ा फ्रिज अपने घर पे ले जाइए। सिंगल डोर के प्राइस में आपको मिलेगा डबल डोर रेफ्रिजरेटर। कलर वेरिएशन में इसका प्लेन कलर, ब्लू कलर, रेड कलर, तीनों कलर आपको इसमें अवेलेबल है। चितवाल एंटरप्राइजेस, तलाब तिलो में। रेट जानने के लिए कमेंट करें, बिजली बाजार को अभी सब्सक्राइब करें।